Hit the subscribe button and the bell icon for a daily update and notification. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ब्यूटी पेटल्स। आप सभी लोग कैसे हैं? और आज मैं आपके साथ एक और रिव्यू लेके आई हूँ ऑरिफ्लेम के लव नेचर के बारे में। गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। और भी इसी तरीके के डिफरेंट प्रोडक्ट्स के रिव्यू देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आने वाली वीडियो में मैं गुड वाइब्स एंड हर्ब्स के और भी डिफरेंट प्रोडक्ट्स के रिव्यू बनाने वाली हूँ। तो गाइस, स्टे कनेक्टेड, सब्सक्राइब माय चैनल। सो लेट्स स्टार्ट विद टुडेज रिव्यू। और आज मैं रिव्यू कर रही हूँ लव नेचर के मिल्की फोम क्लेंजर के बारे में। इट्स स्पेशली फॉर ड्राई स्किन और ये ओट से बना हुआ है। गाइस, इसकी जो फ्रेगनेंस है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। इससे पहले मैं इसकी क्रीम का रिव्यू भी कर चुकी हूँ और वो क्रीम बहुत ज़्यादा पसंद आई मुझे। और ये फेस वॉश भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। जस्ट इनकी स्मेल बहुत ही किलर स्मेल है, मतलब बहुत ही अच्छी स्मेल है। इनकी स्मेल मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। मैंने ऑरिफ्लेम के बहुत सारे प्रोडक्ट यूज़ करे हैं पर किसी की स्मेल मुझे इतनी अच्छी नहीं लगी जितनी अच्छी स्मेल ये ओट वाले प्रोडक्ट्स की है। ओट्स वाले प्रोडक्ट्स की स्मेल बहुत ज़्यादा अच्छी है। ओके गाइज, सो हम इसके वर्क की बात करें और इसे कौन कौन यूज़ कर सकता है उसकी बात करें तो इसको सेम एज इट इज़ मैं हर वीडियो में बोलती हूँ, इसको गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। गाइस, अगर उस प्रोडक्ट पे मेंशन नहीं है कि ये पर्टिकुलरली गर्ल्स के लिए है या पर्टिकुलरली बॉयज़ के लिए है तो आपको ये मान लेना चाहिए कि वो प्रोडक्ट दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि स्पेशली मेंस के लिए कुछ प्रोडक्ट्स ही बनते हैं और अदरवाइज जितने भी प्रोडक्ट्स बनते हैं वो दोनों लोगों के लिए बनते हैं, गर्ल्स एंड बॉयज़ के लिए। तो ये जो है वो इसको गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। एज की अगर बात करें तो 15 से एबव एज वाले ही इसको इस्तेमाल करें। आई एरिया को अवॉइड करें और ये आई एरिया पे आपको बर्निंग कॉज कर सकता है और आपको इरिटेशन भी हो सकती है। तो ये ऑरिफ्लेम के हर प्रोडक्ट के लिए एप्लीकेबल हो चुका है। मैंने देख लिया है कि उनको आई एरिया तो अवॉइड करना ही पड़ेगा। अदर प्रोडक्ट्स भी हैं मैंने जो यूज़ करे हैं उनको आप आई एरिया पे भी लगा लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होती, बट ऑरिफ्लेम के प्रोडक्ट के लिए स्पेशल ये एक लाइन है कि उसको यूज़ करते समय आपको आई एरिया अवॉइड करना चाहिए, तो करना चाहिए। ओके, तो इसको आई एरिया को अवॉइड करें, अदरवाइज आपको इरिटेशन हो सकती है एंड आंसू आने की भी दिक्कत हो सकती है, तो आप आई एरिया को अवॉइड करें। ओके गाइज, और इसका वर्क बहुत ज़्यादा अच्छा है। जब स्टार्टिंग में आप इसको यूज़ करते हैं तो स्टार्टिंग में 1 to 3 डेज आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम हो सकती है। उसके बाद जैसे ही आप इसको यूज़ करते जाते हैं तो वो पिंपल की प्रॉब्लम क्योर हो जाती है। ऐसा बोलते हैं कि ये आपके स्किन को पहले डीप क्लीन करता है, उसके बाद पिंपल्स होते हैं फिर उनको रिमूव करने में ये हेल्प करता है। इट मीन्स क्लीनिंग की प्रोसेस के दौरान आपकी जो इंटरनल गंदगी होती है वो बाहर आती है एज अ फॉर्म ऑफ पिंपल्स, तो फिर ये उसको रिमूव करता है। तो कुछ ऐसा ही हुआ है, पिंपल्स होते हैं फिर ये उनको रिमूव कर देता है। बट आप इसके रिजल्ट के लिए आपको एटलीस्ट 2 वीक्स तक वेट करना ही पड़ेगा। आप ऐसा नहीं, आपको कोई भी प्रोडक्ट्स हो आपको 2 वीक्स तक यूज़ करना चाहिए, तब उसका पर्टिकुलरली पता चलता है कि वो आपको सूट कर भी रहा है या नहीं कर रहा। आप 1 या 2 डेज में नहीं बता सकते प्रोडक्ट अच्छा है कि बुरा है। मैं हर प्रोडक्ट का रिव्यू करने से पहले उसको एटलीस्ट 2 वीक्स तक या 3 वीक्स तक इस्तेमाल कर लेती हूँ। कोई तो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर लेती हूँ जो मुझे पसंद आ जाते हैं। तो थिंग इज, इसको एटलीस्ट आपको 2 वीक्स तक तो यूज़ करना है। पिंपल्स होते हैं तो आप क्या कहते हैं तब भी इसको 2 वीक्स तक यूज़ करें देखने के लिए कि ये आपके लिए परफेक्ट है कि नहीं है। और अगर आपकी स्किन को कुछ ज़्यादा ही इरिटेशन और ईचिंग हो रही है, आपको लग रहा है कुछ ज़्यादा ही पिंपल हो रहे हैं, तो इसको यूज़ करना बंद कर दें और अवॉइड करें। ओके, मेरी स्किन ऑयली है, स्टिल इट वर्क्स ग्रेट। मेरे लिए बहुत अच्छा वर्क किया, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। और मैं इसको रेटिंग की बात करूँ तो इसको भी 5 में से 4 रेटिंग मिलती है। ओके गाइज, और हम इसकी वेट की बात करें तो ये है 150 ml का है और इसकी रेट है 355 रुपीज़ MRP रेट। पता नहीं कैमरा में विजिबल हो रहा होगा कि नहीं, MRP यहाँ लिखी हुई है। ये है 355 रुपीज़ का। इसकी सेल्फ लाइफ 3 ईयर्स तक है। आपको ये ऑरिफ्लेम की वेबसाइट पर ही मिलेगा और आप इसको कहीं और से परचेज नहीं कर सकते। ऑरिफ्लेम पे ऑफर चलते रहते हैं, कम ज़्यादा इसकी रेट हो सकती है। और मुझे ये 199 रुपीज़ में मिला था जबकि इसकी MRP 355 रुपीज़ है। तो आप देख लेना ऑफर्स में आपको कितने का मिलता है। ओके गाइज, ऑल एंड ऑल ये प्रोडक्ट अच्छा है। अगर आपको मेरा रिव्यू पसंद आए, स्पेशली फॉर ड्राई स्किन, इसको ऑयली स्किन ना यूज़ करे तो बेटर है। सिर्फ ड्राई स्किन के लिए ही मैं इसको रेफ़र करूँगी।
ओके, अगर आपको मेरा रिव्यू पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। थैंक यू, टेक केयर।